एक छोटा सा लड़का जंगल में घूम रहा था। उसे एक घायल चिड़िया मिली। लड़के ने प्यार से चिड़िया को उठाया और पानी पिलाया। थोड़ी देर बाद चिड़िया उड़ने लगी। उड़ते उड़ते चिड़िया जैसे धन्यवाद कह रही थी। लड़का मुस्कुराया और बोला, दया और मदद सबसे सुंदर गुण है। देखो, तुम्हें आजादी मिल गई। खुश रहना और ऊंची उड़ान भरना। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, ताकि अगली कहानी सबसे पहले आपको मिले।